I try to not be like that Purush. I always try to understand those vichars, those ideas, those innovation in women. So I'm a little confused and little unwell as well. So this is really difficult for me today. So when I started working on right trafficking, it was really nothing, like it was just emotion. I met a girl in a district of Haryana. She asked me help, like she wanted me to help her, but we were in a program and we were not in position to extend any help. So after 2 months, I suddenly realized like I made a huge mistake. I should help her. So I went there to meet that girl, and when I asked about her, like where is that girl who was known as Molki. Molki is a word for bride trafficking survivors. Molki is a word for purchased. This mobile is Molka. This is Hindi word. So a girl, Molki, is a purchased woman or purchased girl. So I asked her, like I asked the local villagers, like where is that girl? And they said, like, Bahadia, we have sold her. I was really shocked at that time. Like, I was born and brought up in Bihar, and Bihar is really very poor, and these that every type of problem is there. But I never witnessed any case where some human being was sold. So this was first time when I witnessed a case, a matter where a girl was sold by some other men. So I was completely shocked. I asked them, like, okay, where you sold her? So he gave me an address, like, go to that village and meet that man. I went there. So and I tried to find that girl. So I met two, three more girls who were sold, and they were purchased by them. So I visited almost 6-7 villages, and we were not able to find her. But I met a number of girls, and I think like this was really common in that area. So I came back to Delhi and approached almost every organization in Delhi, almost every you know, like UNICEF, UNIFEM, this, that, everyone, police officers, some politician, but no one was willing to do anything on it. And then I met Kamla Bhasin. Kamla Bhasin is a feminist activist, and I asked her, like, this is happening, and if you can please help those girls. So she said, like, why don't you do that? I said, I am a man, how can I work on women issue? So she said, so what? So you are a man, yes, but you are a son of a woman, you are brother of a woman, and this typical thing. So yeah. So I said, okay, I will try to do, but you know, like, I have no skill. I can speak well, I know that. My Hindi speaking is really brilliant. Okay, I appreciate myself. And even I was engaged in local politics and other things. So I had very good oratory skill. And so आप हिंदी में भी बोल सकते हैं.
all of them understand Hindi. उसके लिए माइक चाहिए तो मैं ज़्यादा अच्छा बोलूँगा. So, कहाँ था मैं? Okay. इससे मैं कॉशियस होता हूँ ना वो कैंपस है. So, फिर ये हुआ कि we started thinking about whole things, and I was asking her like if she can help me in getting a skill about doing those things. So okay, she never helped in that case, but she said like, why don't you apply for fellowship and this and that. So she was you know, like I was seeking for some technical skill, and she was offering me some monetary benefit. So I said okay to both. So and our first rescue was completely abduction. So we organized a fake survey, okay, and I hope no one is going to become a trafficker. So we organized a fake survey. We started in Kurukshetra. Kurukshetra is a land of Mahabharata. Huh? So that was in my mind, like asat pe jeet prapt karni hai to yahan se shuru karte hain. So we went there and we met a girl, a Bengali girl, and I asked her like, if you want to run away from this house. She said yes. Okay, so then we plan everything. So we said like, we will come in the evening on a bike, you will come and we will run away. So this was the plan. Haan, so main jab thoda jawan tha, abhi main budha ho chuka hu. Haan, lekin log video mein abhi young activist bolte hain mere ko, aisa jhoot hai ye. So, जब उधर मैं वहाँ पे था, मैं जवान था, टीनेज था ना, तो मैं जिस जनरेशन से बिलोंग करता हूँ वहाँ ना भागने का बहुत शौक होता है टीनेजर्स को, ठीक है. So, मैं भी लड़की के साथ भागा, लेकिन वो लड़की जो है वो रेस्क्यू की गई थी, ठीक है. So, हम लोग वहाँ से बाइक लेके भागे, पीछे पीछे गांव वालों की बाइक, आगे आगे अपनी. एसपी ऑफिस में हम कूद गए, एसपी के दफ्तर में घुस गए, उसके बाद चारों तरफ से पुलिस ने घेर लिया. मतलब वो ऐसे नहीं, फिल्म टाइप से नहीं, ठीक है, मतलब चार पांच पुलिस वाले आ गए, हाँ भाई क्या हो रहा है, इस टाइप से पीछे गांव वाले आ गए. तो फाइनली वहां पे जो लोकल पुलिस ऑफिसर्स थे, तो वो उसको देख रहे थे बड़ा, मतलब हमारी इडियोटिक हरकत को वो नेगेटिव ले रहे थे. लेकिन वहां पे काम ये आया कि अजय कुमार रॉय करके एक एसपी थे वहां कुरुक्षेत्र में उस समय, ठीक है, और वो बिहार से थे, ठीक है, तो थोड़ा रीजनलिज्म था. सो उनको पता चला कि ये लड़का जो है ये बिहार का है और ये किसी लड़की को लेके भाग के आया है. तो उनको कुछ पता नहीं था, उन्होंने बोला कौन है, मैं गया भाई, क्यों भाई तू लड़की लेके क्यों भागा, क्योंकि पुलिस वाला ये समझ रहा है कि मेरा नाम लव अफेयर वाला मामला है. मैंने कहा सर उसको ऐसा ऐसा कर रहे थे, तो तुझे क्या मतलब है. मैंने कहा मैंने रेस्क्यू किया है जी. किसको, लड़की को. अच्छा तुम्हारा कोई उसके साथ ये नहीं. नहीं जी, क्या बात कर रहा है. उससे मिला लड़की से, इसको जानती हो तुम. बोला हाँ कल आया था ये मेरे से, ऐसे ऐसे पूछा इसने. फिर बोला दूसरे दिन बाइक से आके शाम में हम लोग भाग जाएंगे. तो वो कहाँ जाते तुम, उन्होंने पूछा. तो उन्होंने बोला यही आते हैं, इसलिए ऑफिस ही आने की बात हुई थी. अच्छा सर, उस वक्त मुझे नहीं लगता कि मैंने शेव की थी, ठीक है. सो मैं बच्चे टाइप का ही लगता था. ओके, मैं लगता बच्चा. तो वहां पे फिर मैं पहुंचा और एसपी ऑफिस में, या फिर एसपी साहब ने देखा, उन्होंने कहा कि बेवकूफ रेस्क्यू ऐसे नहीं करते. सो दैट वाज फर्स्ट रेस्क्यू. सो उन्होंने हमें फिर
एसओपी जो होता है गवर्नमेंट का, उन्होंने पहली बार दिखाया बेटा रेस्क्यू ऐसे होता है, अरे ये कॉपी रख लो और तुम रजिस्टर्ड हो। मैंने कहा नहीं जी, मतलब मेरे को क्या रजिस्टर्ड होना, मैं तो सिटीजन हूँ। उस वक्त सीए और एनआरसी भी नहीं चल रहा था तो मैं कहाँ रजिस्टर्ड होता, अच्छा आधार भी नहीं था ना? तो ये बड़ी परेशानी की बात थी। मैंने कहा नहीं जी मैं कहीं रजिस्टर्ड नहीं हूँ। उन्होंने कहा नहीं तो आज ऑर्गेनाइजेशन आप रजिस्टर्ड हो क्या? मैंने कहा नहीं, ग्रुप का नाम हमने रखा है एम्पावर इंडिया तो, लेकिन हमारे पास रजिस्ट्रेशन नहीं है। उन्होंने कहा ये करवा लो। ठीक है, मैंने लाइफ में पहली बार नहीं, वो तीसरी बार था, तीसरी बार मैंने चंदा इकट्ठा किया पुलिस वाले से। ठीक है, तो उन्होंने जो है 1,000 रुपए दिए डोनेशन और कहा कि आप ये लेके आप बिंदास घर जाओ, इसको रजिस्टर्ड करवाओ पहले, और लड़की की जिम्मेदारी तो अब हमारी है जो केस ये था। तो मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ। अभी वो कुछ दिन पहले तक जो है डीआईजी थे और उनको ऐसा लगता था इस लड़के को मैंने बनाया है। ठीक है, और मुझे भी लगता था कि ये ही बंदा है जिसने मुझे ट्रैफिकिंग के नाम पे, मतलब एंटी ट्रैफिकिंग के नाम पे मुझे 1,000 रुपए का पहला चंदा दिया है। सो ये रिश्ते थे। ठीक है, मैंने ये कथा क्यों सुनाई, उसके पीछे एक वजह है, मतलब मजे के लिए नहीं सुना रहा था। जब मैंने शुरू किया था ट्रैफिकिंग तो मैं जीरो था, और मैं अभी कोई 14-15 साल हो गए, क्योंकि हमारे रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन को 13 साल हो गए, तो 14-15 साल हो गए ये सब करते हुए। इसके बावजूद मुझे लगता है कि मैं अभी चीजों को सीख रहा हूं। कल प्रोफेसर से बात हो रही थी कि ये कास्ट का इशू है ट्रैफिकिंग। मैंने कहा हाँ बिल्कुल है, सो बिल्कुल ये कास्ट का भी इशू है, इसलिए कि ये, और कास्ट से ज्यादा इसका इशू है कि जो लैंडलॉर्ड्स हैं और जो लैंडलेस हैं, लैंडलॉर्ड की बेटी बिकती है और लैंडलेस खरीदता है, ऐसा है क्या? तो हमेशा क्या होता है, लैंडलेस की बेटी बिकती है और ये खरीदता है। दूसरा ये चीज क्या है कि जो मेन स्ट्रीम सोसाइटी है हमारी वो बहुत मक्कार है। मक्कार का मराठी वर्ड क्या होता है? धुर। अच्छा हिंदी है मराठी सेम सेम, वाह। सो मेन स्ट्रीम सोसाइटी बहुत धूर्त है। उठाओ आप गूगल करो मीडिया पे, इसमें गूगल पे ही गूगल करोगे। सब अब्राइड ट्रैफिकिंग आप देखो, हमेशा एक आर्गुमेंट आएगा, क्या पता है कि अगर आपने वहां पे हरियाणा पंजाब जिस एरिया में ऐसे ट्रैफिकिंग होती है क्योंकि ना, क्योंकि यही धुरता है। कभी आपने सुना है कि वहां ऐसे उसका रेप हो गया तो उसकी वजह क्योंकि, ऐसे नहीं बोलते ना, डर लगता है मारेंगी औरतें बहुत। ठीक है, लेकिन चूंकि क्या है इसमें भी एक क्या है, जैसे फेमिनिज्म का एक वर्जन जो है इलिटिस्ट वर्जन है, तो आप बोलेंगे कि उधर लड़की बिक रही है तो आप ये बोलेंगे क्योंकि, तो वो इलिटिस्ट वर्जन जो है ना फेमिनिज्म का वो नहीं देखेगा उसकी तरफ कि क्योंकि क्या बोल रहा है। रेप पे जैसे ही बोलेगा तो वो देखेगा। तो जैसे ही आप क्योंकि बोलते हैं ना, आप उस पंगे को वैलिडेट करते हैं। ठीक है ना, सो हमेशा ये कहते हैं कि वहां पे सेक्स रेशियो जो है इम्बैलेंस है, इसलिए जो है लोग जो है वो लड़कियां खरीद रहे हैं, उनको लड़कियां नहीं मिल रही है तो लड़कियां खरीद रहे हैं। ठीक है, फिर ऐसे तो आप कह सकते हो कि भाई लोग जो है रेप कर रहे हैं इसलिए कि उनका सेक्स पार्टनर नहीं है, ये भी कह सकते हो ना। तो ये क्या हुआ, जस्टिफाई करना हुआ क्राइम को। दूसरा जस्टिफिकेशन क्या देती है मेनस्ट्रीम सोसाइटी, ये धूर्त लोग क्या देते हैं, पेरेंट्स अपने बच्चों को बेचते हैं। मैंने कम से कम 12,000 इसमें केसेस में ट्रैफिकिंग के इंटरवीन किए हैं, 5,000 से ज्यादा हमारे रिहैबिलिटेशन है, प्रॉपर रिहैबिलिटेशन। एक भी ऐसा केस नहीं मैंने देखा जिसमें माँ बाप ने अपने बच्चे को बेचा हो। मक्कार है, वो झूठ बोलते हैं।
अब मैं बताता हूँ फर्क क्या होता है, फर्क क्या होता है। मैं यहाँ कॉलेज में आ रहा है ना, ठीक है, इधर यूनिवर्सिटी है ये, सॉरी कॉलेज बोला इसके लिए माफ़ है। सो हाँ, मतलब थोड़ा कम पढ़े लिखे लोग नालायक होते हैं। सो इधर मैं आ रहा, यहाँ पे बात हुई है कि हम लेक्चर देंगे, ठीक है, आप लेक्चर लेंगे, मतलब जो भी। सो उधर से मैं बोल के आ गया कि इधर मैं जा रहा हूँ ये काम करने, अभी मेरी कुटाई शुरू हो जाए इधर, ठीक है, बाहर मेरे को ठोक दे कोई, ऐसे ही बोलते हैं मराठी लोग। सो मैं नकल कर रहा हूँ। सो हाँ, कोई अगर ठोक दे उधर, ठोक दे मतलब मार दे, नहीं डिजिजिज कर दे, तो क्या आप इस बात के लिए मेरे जो घर वाले हैं उसको जिम्मेदार बताओगे कि नहीं पिटा इसलिए कि उन्होंने भेजा था इसको पिटने के लिए, मेरे घर वाले ने पिटने भेजा था सालों? नहीं, उन्होंने भेजा था कि भाई तू जा उधर भाषण दे के आ, उधर मेरी कुटाई हो गई। तो ट्रैफिकिंग में यही होता है, ट्रैफिकिंग में क्या होता है, भाई साहब आपकी बच्ची की शादी मैं करवा रहा हूं इससे, तो उसने किसके लिए दिया, बेचने के लिए नहीं दिया भाई साहब, तो आपने उसको बेवकूफ बनाया। बेवकूफ को क्या बोलते हैं मराठी में, मूर्ख, यार ये तो हिंदी ही है सब, नहीं ऐसे बम्बईया भाषा में क्या बोलते हैं, मेरे को बड़ा मस्त लगती है वो फिल्म, मैं देखता हूँ, तो मूर्ख को क्या बोलते हैं, और लड़की को बेच दिया, तो आप उसको रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहरा सकते। दूसरा, विक्टिम ब्लेम करना हमारा बहुत फैशन है, और उसके साथ ऐसा क्राइम हुआ, हाँ तो वो छोटा कपड़ा पहने हुए थी, ओके, नहीं इस बार वो पूरा पहने हुए, हाँ तो बड़ा क्यों पहना, ठीक है। सो हर हाल में आप ब्लेम करेंगे, नहीं नहीं ऐसे लड़कियां घूमती हैं, चाचा वो 80 साल की थी, अच्छा 80 साल के हो के क्यों घूम रही थी रोड पे, ओके ठीक है। दूसरे केस में वो 4 साल की थी, बच्चा पैदा करके छोड़ दोगे सड़क पे तो यही होगा। अल्टीमेटली ना जो भी गलती है वो विक्टिम की है या उसके परिवार वाले की है, ठीक है। सो ये ट्रैफिकिंग के भी मामले में होता है, वो क्या करते हैं, क्या क्या कहते हैं आमतौर पे, कि चूंकि वो बेच देते हैं या ठीक है वो शादी करके आई थी, इस तरह की बात। लेकिन सच क्या है, सच ये है कि वो जितनी भी लड़कियां मैंने अपनी नजर से देखी हैं, 12-13 हजार जो भी लड़कियां अपनी नजर से हमने देखी हैं, वो तमाम लड़कियों में मैंने एंटरप्रेन्योर देखा है, उद्यमी देखा है, एक क्रांतिकारी देखा है हर लड़की में। आप पूछोगे कैसे, हाँ हवाला बना रहा है, नहीं वो ऐसे, कौन लड़की ट्रैफिक होती है, जिसके अंदर एस्पिरेशन होता है, जिसके अंदर ये होती है क्या वांटिंग होती है, वो कुछ करना चाहता है। लड़की की ट्रैफिकिंग क्यों होती है, शादी के नाम पे होती है, शादी के लिए होती है, कब कब क्यों होती है, लड़कियां अपने बॉयफ्रेंड्स के साथ भाग जाती हैं तब होती है, कब होती है, लड़कियां अपने काम करने के लिए माइग्रेट करती हैं तब होती है, ऐसा यही है ना। अब इसके नीचे की कहानी सुनो, वो जो कविता थी ना, पता नहीं वो विचार वाली, सो मैं वहां तक पहुंचा हूं, मैं पुरुष ही हूं, ठीक है कविता। सो मैं बताता हूं क्या है, लड़की ने बॉयफ्रेंड के साथ भागने का प्लान किया, ठीक है, बॉयफ्रेंड कमीना है, उसमें उस लड़की की गलती है क्या, नहीं है, वो भागने को प्लान किया क्यों, इसलिए कि वो जो एक सांस्कृतिक जकड़न, इसको क्या कहेंगे, कल्चरल हेजेमनी है लड़की की चॉइस पे, उसको उसने क्या करने, ब्रेक करने की कोशिश की, मैं भूल गया था, यहां मैं हिंदी वाली क्लास में नहीं हूं। उसने क्या किया, वो तोड़ने की कोशिश की, बेड़िया कौन तोड़ता है, जब कोई तोड़ता है उसको अपना मार्टिन लूथर किंग जूनियर कहते हो, कभी गांधी कहते हो, और कभी शिवाजी कहते हो, और एकदम शत शत नमन जी, सारा फूल तुम्ही लो करते हो आप, वो लड़की भी वही बेड़ी तोड़, ठीक है, शिवाजी के साथ सैनिक खड़े हो गए थे,
मार्टिन लूथर किंग के साथ लोग खड़े हो गए थे, गांधी जी के साथ लोग खड़े हो गए थे, उस लड़की के साथ कोई खड़ा नहीं होता। तो गलती किसकी है? ना खड़े होने वाले की, लार्जर सोसाइटी की, उस लड़की की नहीं। एक लड़की है 15 साल की होती है और सोचती है कि मुझे नौकरी करनी है। हाँ, ऐसे से करने में मजा आता है। तो वो 15 साल की होती है, वो सोचती है कि उसको नौकरी करनी है। नौकरी क्यों करनी है? वो जो साइकिल है ना पॉवर्टी की, गरीबी की, उसके पूरा पूरे जो खानदान चली आ रही है ना पीछे से, बिना पैसे के, बिना ढंग के कपड़े के, ठीक है। सो उसके लिए वो सपने देखती है। वो लड़की सोचती है कि मेरे बदन पे अच्छा कपड़ा होना चाहिए। वो सोचती है कि उसकी छोटी बहन जो है स्कूल जाए तो पेंसिल के लिए उसको रोना ना पड़े। वो सोचती है कि जब उसका स्लेट फूट जाए तो 10 दिन वेट ना करना पड़े। ये इसी देश में होता है ये सब, ठीक है, ये मैं इंग्लैंड की बात नहीं कर रहा। वो नौकरी करने जाती है, उसको बेच दिया जाता है। गलती किसकी? उसने सपना देखा ना, मैं एक बिजनेस लगाऊं। और हमारे एमसीडी वाला होता है, यहाँ पता ना काय वाला होता है, कुछ होता है जो ऐसे आके ढूंढ सब ये कर देता है, नगर निगम वाला, उसको यहाँ क्या बोलते हैं, जो भी नगर निगम, समझ गए, बीएमसी। सो बीएमसी जो किसी ने बिजनेस लगाया, बीएमसी ने आके तोड़ दिया, तो उस बंदे की गलती है क्या? नहीं है। बीएमसी की भी नहीं है, मैं मान रहा हूं, लेकिन उसकी भी नहीं है, ठीक है। जब 15 साल की लड़की सपना देखती है अपने लिए पैसा कमाना और नौकरी करना, तो वो गलत है क्या? क्या वो प्लान कर रही है कि कहीं बम फोड़ रहे हैं या किसी का मर्डर प्लान कर रही है? नहीं, वो मेहनत करके कमाना चाहती है। और तुम आरामजादे उसको ना उधर पैक कर देते हो इसमें, ठीक है। सो हर लड़की उद्यमी है, एंटरप्रेन्योर है, ठीक है। और वो फेल हो जाती है क्योंकि सोसाइटी की सॉलिडिटी, सपोर्ट जो है उसको नहीं मिल पाता। रिस्पांस मैकेनिज्म जो है वो बेहद घटिया है। हमने एक लड़की पानीपत में रेस्क्यू की थी, उम्र 13 साल थी, ठीक है। उसमें एफआईआर में 150 लोगों का नाम था रेपिस्ट्स का, उसमें 12 से ज्यादा वर्दी वाले कुत्ते थे। सॉरी, कुत्ता नहीं बोलना चाहिए, बेइज्जती है कुत्तों की, ठीक है। वो केस कहां गया? मीडिया में आया? नहीं आएगा। क्यों? इसलिए कि वो एक ऐसे इंसान की बेटी थी, एक ऐसे इंसान की बेटी थी जिस इंसान ने हरियाणा का नाम भी नहीं सुना था। ये चीज है। अभी एक आदिवासी लड़की दिल्ली से, जब मैं इधर वडोदरा में था तो वो खबर आई, ये मेरा काम नहीं है, खबर है, वो दिल्ली से 2 महीने तक पैदल चल के, एक जहां उसको बेच दिया गया था वहां से वो भागी, 2 महीने तक पैदल चलती रही अपने घर जाने के लिए। वो झारखंड की लड़की थी, वो पहुंच गई इधर झबुआ, क्या नाम है उसका, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश की तरफ, मध्य प्रदेश में। रात में वो लड़की जो है पेड़ पे चढ़ जाती थी सड़क के किनारे, और दिन में पैदल चलती थी। 2 महीने तक उसने ऐसा किया। उसके बाद जब वहां पहुंच गई तो वहां बेहोश होकर जब गिरी ना, तब लोगों की नजर पड़ी। मतलब दिल्ली से लेकर के मध्य प्रदेश के उस दो महीने के वॉकिंग डिस्टेंस में जितने भी लोग थे वो इस तरह के नहीं थे कि वो किसी तरीके से उस लड़की को सपोर्ट कर सकें या आइडेंटिफाई कर सकें कि ये प्रॉब्लम है। और ये एक तरह से सच बोले तो अच्छा हुआ कि किसी ने उसको आइडेंटिफाई नहीं किया, नहीं तो जो बंदा आइडेंटिफाई करता 2-4-5 हज़ार उसी का बन जाता। So, ये खतरनाक सिचुएशन है सोसाइटी की। और सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ आप लैंडलेस फैमिली से होंगे तो ही आप ट्रैफिकिंग में जा सकते हैं, ऐसा भी नहीं है। अभी हमारे जो दिल्ली ऑफिस है वहां पे एक लड़की है, मास्टर्स किया हुआ है उसने, यूएस में काम किया था, ठीक है। वो पता नहीं कुछ है, मेरे को समझ नहीं आता कि वो क्या करती थी, कुछ था वो को इसमें आईटी फील्ड में कुछ कर रही थी वो लड़की। उसको 20,000 रुपए में बेच दिया गया राजस्थान में।
एक बेंगलोर की लड़की थी, इंग्लिश ऑनर्स किया हुआ था उसने, उसको सोनीपत में बेच दिया गया 70,000 में। उसके बाद वो रेस्क्यू हुए तो हमें पता चला, अगर रेस्क्यू नहीं हुआ होता तो आपको हमको किसी को कुछ पता नहीं चलना था कौन कहां गया। तो ये पूरी सिचुएशन है ट्रैफिकिंग का, ये सिनेरियो है। अब हम क्यों एग्जिस्ट करते हैं? मैंने बताया कि हमने शुरू कैसे किया, वो इसलिए बताया कि वो जरूरी है सामने वाले की औकात नापने के लिए, ठीक है। फिर कुछ केसेस और कुछ जो मेन स्ट्रीम समझ है ट्रैफिकिंग पे, उस पर हमने बात भी की, ताकि आप हमेशा याद रख सको कि जब आप ट्रैफिकिंग का केस पढ़ते हो, मसालेदार केस, तो आप ये याद रख सको कि आप उस लड़की के बारे में बात कर रहे हो, पढ़ रहे हो, जो शिवाजी हो सकती थी, जो महात्मा गांधी हो सकते थे, जो जो मार्टिन लूथर किंग हो सकते थे, ठीक है। ये मैंने ये तीन नाम क्यों लिए हैं उसकी भी वजह है, मैं उसको भी बताऊंगा। मैंने दूसरा और कोई नाम क्यों नहीं लेकर कि यही तीन क्यों लिया है उस पर भी मैं आऊंगा। तो आपको ये पता होना चाहिए हमेशा। अब मैं थोड़ा बात करता हूँ कि हमारी समझ क्या है ओवरऑल इस पे, ट्रैफिकिंग पे, और हम क्यों काम करते हैं, हमारे पीछे का मोटिवेशन, हमारे को क्या मोटिवेशन है मिलता, कैसे इंस्पिरेशन कैसे मिलता है। मीडिया वाले पूछते हैं कि कैसे आपने शुरू किया था ये सारा काम, तो बता दिया, लेकिन कुछ तो होगा ना, तो फिर मैं एक झूठी कहानी कुछ बना के सुना देता हूँ, ले ऐसे हुआ था, ठीक है। वो नहीं है हमारे साथ, कम से कम मेरे साथ। मैं इमोशनल इंसान तो कतई नहीं हूं। धीरे धीरे क्या होता है, जब आप काम करते हो किसी चीज में, तो फिर इमोशनल ना रह के आप मैकेनिकल हो जाते हो ना। तो मैं इसको ईमानदारी से मानता हूं कि हम लोग ऐसे हैं कि, लेकिन साथ साथ में क्या है ना कि हम लोग मैकेनिकल वाले मैकेनिक नहीं है। हम कोशिश करते हैं कि हम इंजीनियर बने। जब मैकेनिक ना इंजीनियर दिखने की कोशिश करता है तो वो बहुत ज्यादा फिलॉसफी देता है, ठीक है। तो हम यही करते हैं कि हमारे एक एक कदम में, हमारे एक एक जो समझ है, एक एक स्टेप है, उसमें उसको थोड़ा सा, उसके सॉल्यूशन को थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लमेटाइज किया जाए। कारण क्या है, सो सुनिए। एक लड़की ट्रैफिक हुई असम से हरियाणा में बेच दी गई, ठीक है। एक बंदे ने बेचा, उससे पैसा कमा लिया, ठीक है। हम एनजीओ हैं, एंटी ट्रैफिकिंग वाले हैं, ठीक है। पुलिस को ले गए, उस लड़की को रेस्क्यू किया और उसके बाद उसको वापस उधर भेज दिया, ठीक है। अब आपके सामने पूरा भाषण दिया जोश में, ऐसे होता है मित्रों, उसके बाद थैल आगे किया, चंदा दो, ठीक है। ये एक सिंपल सी चीज है, पूरा गेम यही है ना, लड़की इधर से इधर आई और इधर से इधर गई, ठीक है। सो ट्रैफिकर भी पैसा कमाता है और जो एंटी ट्रैफिकिंग वाले हैं वो भी इंस्टीट्यूशन चलाते हैं ना, मतलब पैसा कमाते हैं। तो लड़की को क्या मिला, पिछले 70 साल हो गए ना आजाद हुए भारत को, हो गए ना 70, ना और ज्यादा हो गए, 70 मान के चलो, थोड़ा सा आसान रहेगा ना, मुझे तो उसमें लड़ेंगे हम लोग नंबर्स पे सब। आज तक कितनी लड़कियां रेस्क्यू हुई, आज तक कोई लीडरशिप खड़ी हो सकी क्या रेस्क्यू गर्ल की? अब दुनिया के किसी देश में चले जाइए, वहां पे आपको सर्वाइवर लेड ऑर्गेनाइजेशन मिल जाएगा। हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े ड्रामे हैं, हमारे यहाँ फिलोसफीज बहुत बड़ी बड़ी है। हम कहते हैं हिंदी पट्टी में कहते हैं, पता नहीं यहाँ नहीं कहते हैं, थोड़ा मुझे समझना पड़ेगा या महाराष्ट्र को ना। हमारे कहते हैं जिसकी शक्ति उसका नेतृत्व, ठीक है। तो एंटी ट्रैफिकिंग मूवमेंट में सारी शक्ति तो भैया सर्वाइवर्स की है, जिन्होंने सर्वाइव किया है। तो उसका नेतृत्व कहाँ है, कौन सी एनजीओ है जिसको लीड करती हो सर्वाइवर ट्रैफिकिंग की? तो एक भी नहीं। क्या हमारे देश में कोई एमएलए हुआ है? शबनम मौसी हुई थी ना, शबनम मौसी को तो जानते होंगे, हाँ। So, क्या ऐसे ही कोई ट्रैफिकिंग वाला ट्रैफिकिंग सर्वाइवर ये हुई है? उसकी एबिलिटी पे सवाल नहीं उठा सकते आप, ये मैं बता दे रहा हूं।
जो एंटी ट्रैफिकिंग वाला बंदा होता है ना, उससे ज्यादा अकलमंद, उससे ज्यादा बेहतर सोच समझ और उससे ज्यादा एस्पिरेशन वाले लोग होते हैं ट्रैफिकिंग सर्वाइवर्स, ठीक है। और उन्होंने वायलेंस, थ्रेट और होस्टाइल एनवायरनमेंट में अपने आप को कैसे सर्वाइव करना है, इसकी स्किल उनको पता होती है, ठीक है। इसलिए वो बहुत ज्यादा स्मार्ट है आपसे, लेकिन आज तक वो मेन स्ट्रीम सोसाइटी में क्यों नहीं आ पाए? क्यों एक लड़की खड़े, आप तो बहुत देखते हो कि भाई मैं तेजाब वाला सर्वाइवर हूं, मैं डोमेस्टिक वायलेंस सर्वाइवर हूं, मैं दिस सर्वाइवर हूं, दैट सर्वाइवर हूं। आजकल टेक टॉक में जितने वो क्या ऑडियंस नहीं है उतने तो स्पीकर हो गए हैं, लेकिन अभी तक कोई ना, हाँ बहुत पक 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 करते रहते हैं लोग तो। लेकिन आज तक कोई लड़की खड़ी होकर क्यों नहीं बोलती, हाँ भैया हाँ मैं ट्रैफिकिंग सर्वाइवर, अब बात कर, नहीं कहती, क्यों? ये बड़ा सवाल है, बाकी सारे सवालों से बड़ा सवाल है। कारण मैं बताता हूं, एंटी ट्रैफिकिंग जो भी ग्रुप है वो हाईली पैट्रियार्कल है, और मैं बिल्कुल नहीं झिझकता हूं, अच्छा ये रिकॉर्ड भी कर रही है तो ऑन रिकॉर्ड मैं ये कहता हूं कि वो तमाम ऑर्गेनाइजेशन लड़कियों को हेल्प देते हैं, पता क्यों? वो हमारी बेटियां हैं, वो हमारी बहनें हैं, वो हमारी माएं हैं, ठीक है। इस तरह के डायलॉग की वजह से उनको इक्वल सिटीजन मान के नहीं ट्रीट किया जाता, इक्वल इंडिविजुअल नहीं माना जाता, और उसमें ब्लेम गेम में आधा ब्लेम उनके सर पे भी रख दिया जाता है। लेकिन कहा यह जाता है चूंकि हमारे देश का कानून ऐसा है इसलिए हम उनको रेस्क्यू करेंगे, चूंकि हमारी संस्कृति ऐसी है इसलिए हम ऐसा करेंगे, ठीक है। तो सारा वो जो झंडा इनका अपना है ना, वो उसी लड़की की छाती पर गाड़ देते हैं। तो ये जो सोशल हेजेमनी है इसको पूरा समझने की जरूरत इस केस में है, ट्रैफिकिंग के केस में। और इसमें थोड़ा फेमिनिस्ट अप्रोच की जरूरत है, और कल एक प्रोफेसर से आपके बात हो रही थी, उसमें बहुत सारे ऐसे क्रांतिकारी लोग हैं, मैं भी उन क्रांतिकारियों में पहले कभी शामिल था, लेकिन धीरे धीरे क्या कहते हैं ना कि सीखते हैं आप। मैं अभी जो बोल रहा हूँ दो महीने बाद मैं यही बोलूंगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। मैंने एक बार जो कमिटमेंट कर दिया तो दोबारा उस पर विचार कर लेता हूँ। हाँ मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब एक चीज को डंडा लेकर के खड़े हो गए, ये केस टू केस चीजें जो है अलग होती हैं, केस टू केस चीजें बेहतर समझ बनाती हैं। तो इसलिए ये पूरा जो एंटी ट्रैफिकिंग का ये है क्या सेटअप है उसको आप गौर से देखें, ये पूरा प्रोटेक्शनिस्ट आइडिया है। प्रोटेक्शनिस्ट आइडिया क्या होता है? प्रोटेक्शनिस्ट आइडिया ये होता है भैया हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे, ये राहुल गांधी वाला भैया हो रहा है मेरे से ना, सॉरी। सो भाई बनो, सो हम आपको प्रोटेक्ट करेंगे, ठीक है, बदले में आपको वो करना पड़ेगा जो हम कहेंगे, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, 6 बज गए, 6 बजे से पहले आपको घर में आ जाना है, दिस दैट लिस्ट लगेगी ना फिर। सो ये प्रोटेक्शनिस्ट आइडिया है पूरा हमारे देश में, जो भी इसका है उसमें इंडिविजुअल एस्पिरेशन जो है ट्रैफिकिंग सर्वाइवर का उसकी कोई बात नहीं है। हमारे देश में भैंस दी जाती है खरीद करके ट्रैफिकिंग सर्वाइवर को रिहैबिलिटेशन पैकेज के तौर पे, भैंस देखा है काली वाली जैसे वो, और आपने कभी बाजार में देखा होगा चूहे की मारने की दवा बेचते हुए लोगों को, वो ट्रैफिकर क्या करता है ना, ट्रैफिकर वो 5 रुपए की पुड़िया खरीदता है और भैंस के सामने डाल देता है। अब उसके सामने जहर डालो या बीन बजाओ उसको कोई फर्क तो पड़ना नहीं है, भैंस उसको खा लेती है, ठीक है। उसके बाद कहती है गुड बाय, मैं तेरे को ना सस्टेनेबिलिटी नहीं दूंगी, भाव में जा तू, चल चली गई। अब लड़की जो है दोबारा ट्रैफिकिंग के लिए वहीं खड़ी हो गई,
हमारे देश में 66% जो है रीट्रैफिकिंग का रेट है, मतलब हम लोग जिसको रेस्क्यू करते हैं ना उसको फिर रेस्क्यू करते हैं, फिर रेस्क्यू करते हैं, फिर रेस्क्यू करते हैं, और हम क्या करते हैं, रेस्क्यू, ठीक है, मतलब हमको भगवान ने भेजा है कि भाई साहब आप जाइए और सबको रेस्क्यू कर दीजिए, ठीक है, जबकि हमारा काम जो है ना, मतलब इसमें बहुत अजीब अजीब है, मतलब क्या ड्रामे इसमें भी, आप लोग चूंकि लिटरेचर के स्टूडेंट हो तो मैं तो कहूंगा कि रेस्क्यू के लिए मुझे कुछ दूसरा वर्ड दो, मुझे नहीं पता, देखो एक तो अंग्रेजी खराब, हिंदी खराब, उर्दू खराब, सब कुछ खराब है मेरा, भाषा खराब है, सो रेस्क्यू, रेस्क्यू सेंस क्या देता है, प्रोटेक्शनिस्ट आइडिया देता है सेंस, और ये पार्ट ऑफ प्रॉब्लम है, ये पार्ट ऑफ सॉल्यूशन नहीं है, और इसीलिए चूंकि आप रेस्क्यू कर रहे होते हैं, इसीलिए चूंकि आप उसको जो है ना प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, इसीलिए वो लड़की कभी भी ना मेन स्ट्रीम में आकर के खड़ी होकर ये नहीं कह सकती कि वो ट्रैफिकिंग सर्वाइवर है, मेन स्ट्रीम की बात कर रहा, हमारे केस में, हमारे ऑर्गेनाइजेशन के केस में थोड़ा तारीफ बनती है अपने, सब लोग करते हैं, मैं भी करूंगा नहीं ऐसा ओके सॉरी मैंने सोचा कि ये तो हिंदी समझ रही है, सो हाँ, सो आई वॉज ट्राइंग टू अप्रिशिएट माई सेल्फ एंड माई ऑर्गेनाइजेशन एंड दिस इज सो कॉमन फॉर एन एनजीओ वाला, सो हाँ, सो वी आर ट्राइंग टू ट्रेन दोज ट्रैफिकिंग सर्वाइवर्स एंड pushing them into mainstream. Yes, sometimes literally we are pushing them into mainstream and saying like go with your identity. So some of our survivor leaders are working with different government scheme, like some are working with DALSA, District Legal Service Authority, some are working one girl was in monitoring committee of Narega, Mahatma Gandhi Rozgar Guarantee Scheme or something. So one girl was member of that monitoring committee in Chhatra of Jharkhand. And we have two sarpanch. So very recently won the election. So we have two trafficking survivor as sarpanch, and we are planning to contest an election, assembly election. We means survivor leaders. It's not me, Shafiq. No, it's survivor leaders. So we are planning to contest a assembly election from Haryana to assert our identity. To say that yes, I was trafficked, not me literally, yeah? So yes, I was trafficked and it was not my mistake. So we are trying to do that. We are trying to asserting our identity in front of mainstream society, and we are saying that trafficking has nothing to do with sex ratio. Rape has nothing to do with absence of sex partner. Everything is about mentality and cruelty or patriarchal notion. We need to understand that. So you cannot blame anyone. And those trafficking survivors are not victims, they are survivors. And they are far superior than their so-called angels and rescuers. They know how to live in a hostile environment. And this is really amazing. Like living in a hostile environment makes you superhuman. So they are actually superhuman. We just need to give them some respect. That's it. You not need to give them some money. No. So we as an organization also work on stigma against trafficking survivors, and we used to
focus on rehabilitating those women, not by you know, like our philosophy, but most of the time we try to counsel them, and we try to make them able in living with mainstream society and all, and then we ask them for option, what you want to do. So most of the time they all have in mind like, okay, main swing seekh leti hu, silai karhai, and main na anti silai karhai hu, theek hai, silai karhai chala bahut boring kaam hai, theek hai. So I'm really totally against sewing and cutting. We have some centers of sewing and cutting, but that is not for training anyone. We are actually misusing those sewing centers. That is a center for gathering. That is center for training. So, but we are giving them a skill to, you know, like how to own some money, some property, and पैसा कमाओ नहीं, खर्च करो. हमारा जो आइडिया है वो ये है. इसलिए कि लड़की ट्रैफिक क्यों हुई भैया? पैसा कमाने के लिए. तो उसको स्किल कौन सी सिखाओगे आप? उसको तो ऑलरेडी पैसा कमवा रहा था ना वो लोग. आपको क्या मतलब है उसको स्किल सिखाने से? कौन सी स्किल सिखाएंगे? हमारे सर्वाइवर लीडर मनरेगा के मजदूर भी हैं. हमारे सर्वाइवर लीडर वो अच्छा वो सब बेचते हैं ना, सब्जी खीरा वेजिटेबल वेंडर्स हैं. सर्वाइवर लीडर्स वो हैं. हम उनको एक दुकान बंद करके ऐसे करके यहाँ ट्रैफिकिंग की लड़कियां काम करती हैं ऐसा करके हम नहीं लिखते. सो वी आर सेंडिंग देम इनटू मेन स्ट्रीम एंड वी नो some women are doing brilliant, like their children are in hostel and this and that. So if they are asking some help, we are there to extend our help, but we are pushing them into mainstream. Go work as a vendor, go and work as daily wage worker, it's okay, nothing is, you know, good or bad. And they are doing that. Some of those girls have some kirana shop. Kirane ki angrezi kya hua hai? Grocery shop. Sorry. Thank you. So, sorry. So, So some girls, you know, like we have provided them those materials and everything, but our focus is like, if she is running that shop, then she will contact different type of people in their local community. We encourage them to go and fall in love and marry with some man. But yes, go and fall in love first. This is for first condition. Like, who am I to decide everything? Like most of the time, we are working in Haryana, and we have witnessed some cases like girl are living in a shelter home, and suddenly their rescuers come, and they used to say like, okay, if you want to marry some man, here is a album. So this is idiotic. And somehow you are forcing them to choose one man and go with him, because you know, like she is living without support, and she know like I am living in this temporary shelter, so I have to go somewhere, I have to be settled. So and you are giving this option, that means you are saying like choose and but. We need to understand those protectionist idea, and we need to speak against those protectionist idea. If you cannot, you know, like help her, don't go and rescue anyone.
That is not your job. She can survive without any support. She knows how to survive. But if you are going, and if you believe that freedom actually matters, then you should go with open idea. Like, she can ask you anything, and you have to help her. So yeah, so this is how we are trying to develop things, and this is how we are trying to shape the whole movement. And most of the time when someone say like, this man is from NGO, I hate when people call us NGO. I want to be named as movement. Like, yeah, empower people is a movement of people, empower people. So each individual of our organization have equal right, be it survivor of trafficking or different kind of violence, honor crime or anything, or me, Shafiq, or anyone. So we all are member of our organization. We have a long list of member of our organization. We always try to give them equal opportunity with us. We have group commune. We used to call them commune because I was a communist in my past, so I thought like I can carry that commune word. So and we are putting those girls in those commune and training them as a normal as a mainstream activist. So someday you will have some of our activists, survivor activists, who have been trafficked in the past, and then she overcome from her situation, and finally they are now working with other girls. Some of our girls are doing a sting operation. Some of them are rescuing other girls. So these girls are doing everything. And nowadays, I am going here and there and just speaking like this and finish. So this is how we are working. And we are in almost 10 states now. And we are also trying to do some effort for policy advocacy, because against this protectionist idea that girls are not commodity for anyone, be it trafficker or the rescuers. And I appeal all of you to work on terminologies. Like, rescue is a really abusive word. This should be abusive word for freedom seekers. Rescue is a bad word. So you have moral obligation to give us some other word which can be used. Because we are really intelligent people, so we know how to do things, and we always try to connect everything with individuality and freedom. But also we always need guidance from academia and people who know things. So you people should do a lot for us, and you should people, maybe you can inspire some girl, and maybe some of our girl can inspire you. Yeah, this is both way. So most of the time when I personally feel depression kind of thing, or I'm not well with things, I used to talk with them, and then aaj main upar. So yeah, so this is like that. So it is both way, and we are not supporting them because they are unfortunate, misfortunate,
these are abusive men. Okay, so they are systematically, you know, oppressed. So we are working with them because we feel that their oppression will someday turn on me. So my freedom and her freedom is actually connected. So we are working for them. So every time we are working for a survivor, trafficking survivor, that means I am working for me, Shafiq. Yes, I'm little selfish. I never work like for my daughters. No, my daughters will be enough to deal with everything by their own. Okay, who am I to protect them? Sometimes they would protect me. Good day, unga sala protect to karna padega mere ko. So, fir betiyan hi karengi na. So recently मैंने एक जामिया में इंसिडेंट देखा सर. मैं यूनिवर्सिटी की बात इसलिए बताता हूँ, मजेदार लगेगा. सब जामिया में प्रोटेस्ट चल रहा था. उसमें क्या हुआ कि पुलिस वाले ने ऐसे एक लड़के को खींचा, मतलब कूदने के लिए ना, पुलिस वालों को मजा आता है कूदने में, उसको खींचा. दो लड़कियाँ, उन्होंने लड़के को पीछे किया और भिड़ गई पुलिस वालों से. तो लड़कियाँ उधर प्रोटेक्ट कर रही थी. अभी जमाना बदल गया है, लॉन्डो तुमको प्रोटेक्ट होना होगा. देखिए, सो वी आर नॉट, आई मीन वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग्स, लाइक वी आर जस्ट ह्यूमन. आई कैन नॉट फाइट विद लैला अली, आई डोंट नो. ओके, सो लैला अली इज डॉटर ऑफ मोहम्मद अली, दैट बॉक्सर. या सो आई कैन नॉट फाइट विद हर, दैट इज नॉट माई ट्रेनिंग. And she cannot go and convince a police officer to raid some house for rescuing someone. I really hate rescue word. So if you people will help me, that would be amazing. And I'm saying it to many people, and no one ever listened to this, and no one come up with a new word. Okay. So yeah, so if you want me and my team to work on intervention in different cases, develop a terminology, else we will focus on developing on terminology and ask you go and rescue them. So yeah, so you people are in university and you can do that, and that would be a great contribution to a movement, and not only a movement, but against the whole protectionist idea. And if you love protectionist idea, then I appreciate you. Yeah, so we have our website, your promotion is we have a website, that is empowerpeople.org.in. You can go there. There's a tab, join us. Click that, and then you will find like volunteers. So you can fill that form, and that would help us. Like how most of the time when we need some type of support, like if we are rescuing someone who is saying some unknown language, we used to ask you, like, can you identify this language, can you identify this particular village or the area. So we need you for that purpose, like if you can connect things, if you can help us in making those things. Ek mazedar incident yaad aa gaya to main bol deta hu. Aur time hai hamare paas nahi hai to okay. Ha, mere ko toke na jab tak na koi maza nahi aata. So ek incident main batata hu ke is pure protectionist idea mein kitna logon ne gobar dal karke gas banayi hui hai. So main piche saal 2018 mein आगरे के पास एक शहर है फिरोजाबाद गया. तो वहाँ शेल्टर, मुझे वो एनसीपीसीआर करके एक कमीशन है चाइल्ड राइट्स वाला, तो उधर से कुछ हुआ था मामला, तो मैं गया था.
तो वहाँ शेल्टर होम वाले बड़ा खुशी खुशी आके मिले, फिर वो उन्होंने कहा सर हमारे पास तो विदेश के भी लोग हैं शेल्टर होम में। मैंने कहा गुड अच्छी बात है भाई। तो उसने कहा कि आप मिलोगे? मैंने कहा मिलवा दो यार, मैं भी फोटो खिंचवा लूँगा एक सब। नहीं ऐसा नहीं कर सकते, बच्चा है ना उधर तो फोटो नहीं खिंचवा सकते। उन्होंने बुलाया, एक लड़का आया, उन्होंने कहा देखो जी ये जो है ना कहाँ का, नाइजेरिया है। हाँ बोला नाइजेरिया का ये लड़का है, ठीक है। मैंने देखा उसको तो वो ना थोड़ा सा लग रहा था कि है शायद। मैंने पूछा उससे बैठ बेटा बात बात कर, तो बात शुरू हुई हमने। उसने पूरी कहानी सुनाई जी कि वो बम्बई आ रहा था पानी के जहाज से आ रहा था, उसका पासपोर्ट नदी नदी नहीं समंदर में डूब गया, पूरी कहानी एकदम फिट सुनाई, ठीक है। मैंने फिर रिश्तेदारों का उसका नाम पूछा, माँ बाप का, ये इसका उसका। उसने माँ का नाम बताया सुशीला सिद्धि। सिद्धि एक कम्युनिटी है हमारे देश में जो अफ्रीकन ये है, ठीक है, ट्राइब है। यहाँ आपका महाराष्ट्र में भी है थोड़ा सा, गुजरात में है और उत्तरी कर्नाटक में है। तो उसने बोला सुशीला सिद्धि। मैंने कहा वाह तो इसको पासपोर्ट कहाँ से आ गया फिर? खैर सो मैंने तीनों जगह इधर सारी जगह पे इन्फॉर्मेशन फ्लैश की। और आपको पता है जब मैं उस बच्चे से मिला, वो 7 साल से था, काउंसलर दिस दैट डीएम ये वो आके मिल के जा चुके थे उसके साथ कि वो नाइजेरिया का है। जब मुझसे मिला उसके 2 घंटे बाद वो अपनी माँ से व्हाट्सएप पे बात कर रहा, सिर्फ 2 घंटे। तो इस केस में पूरा प्रॉब्लम क्या, तो 7-8 साल क्यों रह गया शेल्टर में पता है? 7-8 साल से जो बच्चा मिसिंग है वो 2 घंटे में कनेक्ट किया जा सकता था। आप शेयर कर दो यार मेरे को। ताली नहीं, ताली से डर लगती है। सो क्यों ऐसा हुआ पता है? इसलिए ऐसा हुआ कि अलग अलग जगह आप जब अलग अलग तरह के लोग आपके पास होते हैं ना, तो आपको अलग अलग जगह के बारे में इंफॉर्मेशन होती है। तो उसने सुशीला सिद्धि बोला ना, तो बाकी चीज को छोड़ के मैंने सुशीला सिद्धि को पकड़ लिया, और सुशीला को भी छोड़ दिया मैंने, सिद्धि पकड़ लिया। तो 2 घंटे के अंदर वो कनेक्ट हो गया फैमिली से अपनी, ठीक है। 4-6 दिन बाद वो वापिस उधर चला गया अपने घर। तो बड़ा सवाल जो है उसमें ये है कि जो प्रोटेक्शनिस्ट मैकेनिज्म है उसमें जो गोबर टाइप के काउंसलर्स बैठे हुए हैं, वो काउंसलिंग में उस बच्चा 6-7 साल का था तब आया था, तो उसको पासपोर्ट कैसे पता? नहीं पता ना। तो ये गोबर किसने डाला? काउंसलर ने, ठीक है। उसकी पूरी कहानी पानी की जहाज से आ रहा था, उसका पता नहीं क्या डूब गया, दिस हो गया, दैट हो गया, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। वो वहां से उसने ट्रेन पकड़ी थी, वहां से वो कोलकाता जाते जाते यहां छूट गया था, ठीक है। उसको पूरी मजेदार कहानी बनाई हुई थी। तो ये प्रोटेक्शनिस्ट होते हैं जो हर चीज को ना अजम्पशन में जीते हैं, ये ऐसा है तो ऐसा ही होगा ना। तो ये प्रॉब्लम है हमारे सिस्टम के, और इसलिए बहुत सारे बच्चे, बहुत सारी लड़कियां, बहुत सारे पुरुष सफर करते हैं अजम्पशन के कारण। ये चीज है। तो अपने को जवान होने का एक फायदा और नुकसान है क्या, कि जवान होने के लिए हम इंडिविजुअल सोचते हैं, ये फायदा है, लेकिन हम क्या करते हैं कि डर जाते हैं अकेले होने से, सपोर्ट ना होने के कारण। तो हम क्या करते हैं, एक ग्रुप ढूंढ लेते हैं और एक ग्रुप के साथ जाके ज्वाइन कर लेते हैं। मैं भी ऐसा कर सकता था, मैंने नहीं किया, मैं बहुत महान हूँ, मैंने खुद से अपनी मेहनत करने की कोशिश की। तो आप भी महान बनो, ठीक है, आप लास्ट में थोड़ी अपनी तारीफ करनी चाहिए, तो मैं करूँगा। सो आप लोग भी महान बनो, अपने आइडियाज पे काम करो, और वो जो भेड़िया धसान होता है ना, भेड़िया धसान के खिलाफ खड़े हो। शिवाजी ने वही किया था, भेड़िया धसान के खिलाफ खड़े हुए थे, शक्ति के खिलाफ खड़े हुए थे, जो पावर थी दिल्ली में उसके खिलाफ खड़े हुए थे। यही काम जो है गांधी जी ने किया था, और यही काम जो है मार्टिन लूथर किंग ने किया था, वो ऐसी चीज के खिलाफ खड़े हुए, होस्टिलिटी के खिलाफ खड़े हुए थे। वो सिर्फ सरकार से नहीं लड़ रहे थे, उनके पड़ोसी भी जो है ना उससे भी लड़ना पड़ रहा था। तो ऐसे लोग जो है हमको इंस्पायर कर सकते हैं अपनी लड़ाई में,
और ये लड़कियां जो हैं जो रियल हीरोज हैं हमारे लाइफ वो हमको ये कर सकती हैं। दूसरा ये ध्यान रखने की ज़रूरत है कि प्रोटेक्शनिस्ट आइडिया या फिर ऑनर का आइडिया जो है वो असल में टूल है ऑपरेशन का औरतों के खिलाफ भी मर्दों के खिलाफ भी हर इंडिविजुअल के खिलाफ। अगर आप भेड़िया धसान का पता नहीं मराठी में क्या बोलते हैं, ये टिपिकल हिंदी वर्ड है भेड़िया धसान। भेड़िया धसान मतलब सारी भीड़ एक तरफ चल रही है, चले चलो। तो उसके खिलाफ अगर इंडिविजुअल विजडम की बात आप करेंगे तो उसका आपके पास आज की तारीख में ये ऑप्शन है कि आप उसमें स्पिरिचुअलिटी में जा करके अपने आप को लगाएं, पीस शांति आ जाए। लेकिन शांति नहीं आती है उसमें, ज़्यादातर पीस हो जाता है। तो इसलिए ज़रूरत है कि सर्व किया जाए। हम पैदा हुए हैं एक सोसाइटी में, तो इंडिविजुअल आइडेंटिटी को रखते हुए हमको ज़रूरत है कि अपनी कम्युनिटी को, अपने लोगों को हम कुछ दें वापस। और मार्टिन लूथर किंग ने चंदा तो नहीं दिया था किसी को, हाँ सो उन्होंने आइडिया दिया था, आप भी चंदा मत दीजिए किसी को, आइडिया दीजिए, पैसा हो जाए तो दे देना यार, मेरी एनजीओ को बहुत ज़रूरत है। थैंक यू सो मच। थैंक यू शफीकुर जी, बहुत अच्छा लगा। बात करना तो ज़रूरी भी है, और जिस टाइप के आइडियाज़ आपने बताए हैं, जैसे आपने अभी कहा कि आइडियाज़ देना चाहिए, तो आई एम श्योर द आइडियाज़ दैट यू हैव गिवन अस टुडे आर नॉट ओनली एनलाइटनिंग बट एक्चुअली दे आर शेकिंग अवर माइंड्स, एंड इट्स नेसेसरी टू थिंक फ्रॉम अननोन पर्स्पेक्टिव्स। वी आर एक्चुअली द एकेडमिक पीपल इन द एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, स्टूडेंट्स, टीचर्स, ऑल द पीपल हु आर इन द सिविलाइज्ड सिनेरियो आर काइंड ऑफ लिविंग अ वेरी शेल्टर्ड, प्रोटेक्टेड एंड क्लोज लाइफ। समटाइम्स वी आर नॉट एक्सपोज्ड टू द रियलिटी आउटसाइड इट, एंड यू हैव रियली shown us the mirror of that reality. I thank you personally and on behalf of the department for this. Thank you very much for sparing time for us. And also Rimaji, thank you, a big thank you. For accompanying. And 10 minutes time do we have for interaction, so any comments, questions, please come up. If you want to ask something, if you have some idea or some response, you can talk to Shafiq ji. Yes. Any comments, questions, anything that came to your mind, you can just share. Many of you are studying gender and gender issues. So in case you want to ask something related to your thought about it. Tareefi kar do. Okay, to break the ice. मुझे ये पूछना है, एक बहुत ही सिंपल सा और छोटा सा सवाल है कि आपने काम शुरू किया और कैसे आप इसमें आए, ब्रीफ में जैसे आपने बताया, लेकिन आपके अपनी फैमिली से कुछ रिस्पांस की आपके घर वालों ने क्या कहा कि ये करना चाहिए? जनरली क्या होता है कि समबडी वांट्स टू डू, द फर्स्ट ऑपोजिशन इज फ्रॉम द फैमिली, ये सब क्या है, नौकरी करो, अपना पैसा कमाओ, अपनी लाइफ बनाओ। नहीं, ये बिल्कुल, इसमें एक चीज़ मैं कहूँगा कि मतलब मैं इस तरह से लक्की बन सा इंसान हूँ कि मेरे घर से मुझे नहीं लगता कि कभी भी किसी तरह से रोकने की कोशिश हुई, बल्कि मेरे जो भाई हैं वो DU में हैं, हिस्ट्री पढ़ाते हैं। सो जेंडर पे जितनी डिबेट हम दो भाई करते हैं तो उतना ज़्यादा और मतलब मैंने किसी और से डिबेट नहीं की। सो डिबेट मतलब रास्ता निकालने के लिए चीज़ों को, तो फैमिली से हमेशा सपोर्ट मिला। कुछ दिन पहले एक पंगा हुआ था, तो मेरे पिताश्री जो हैं तो वो 80+ हो गए हैं, तो इंसान जब बूढ़ा हो जाता है तो क्या हुआ कि पीछे मैं गया था कुछ दिन पहले, तो पहली बार उन्होंने बोला कि क्या कर रहे,
पूरी लाइफ चौपट कर ले तुमने, तुमने ना तो सही से पढ़ाई लिखाई की है, ना कोई नौकरी की है, ये है वो है दिस है दैट है, बहुत सारे शिकायत थी उनकी, उन्होंने किया तो मैं चुपचाप सुनता रहा उनकी बात को। उसके बाद फिर क्या हुआ मजेदार, मैं बताऊँ कि फिर 2-3 महीने बाद ग्रिनल अवार्ड जो है वो अनाउंस हो गया। तो जो मेरा जो होम टाउन है तो वहाँ पे अखबार में फ्रंट पेज पे वो न्यूज़ छपी, चूंकि उनके लिए उनको लगा बहुत बड़ी तोप हो गया मैं। He is also the first Indian to receive that award. Thank you for clarifying. तो पहले पेज पे जब नाम और फोटो छपाना तो मेरे पिताश्री को उनके पड़ोसी ने कहा कि किसी लड़के को बड़ा अवार्ड मिला है वो पहले पेज पे छपा है। तो उन्होंने कहा हाँ होगा कोई दिस एक्ट। फाइनली उन्होंने फोटो देखा लगता तो वही है क्या। उसके बाद उनको पड़ोसियों ने बताया पक्का वही है। तो फिर दो चार लोग पहुंचे वहाँ पे, फिर हमारे वीडियो होता है ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, तो वो आए वहाँ, उनको कहा कि अवार्ड मिला है तो दिस दैट, तो फिर उनको लगा कि अच्छा मैं बड़ा आदमी हो गया। तो फिर उन्होंने कुछ नहीं, फिर वो जो वो गालियाँ दे रहे थे उसके लिए वो सॉरी फील कर रहे थे। लेकिन इसके अलावा कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि किसी ने रोका, कभी नहीं। हमेशा मुझे पैसे की ज़रूरत रहती थी और हमेशा मेरा सबसे बड़ा डोनर जो है मेरे घर वाला है, मेरे कपड़े से लेकर के कहीं जाने तक के को स्पॉन्सर करने के लिए जब ज़रूरत होती थी पैसे की तो वो घर वाले ही करते थे। तो ये चीज़ तो है, कभी वैसा पंगा नहीं आया। आप लोग कुछ और सवाल कर सकते हो, कुछ बुरा सवाल, कुछ अच्छा सवाल, कुछ नहीं तारीफ कर दो, बुरा मत लीजिएगा। जब भी आपने कहा कि पेरेंट्स कभी भी मतलब ऐसे बच्चे को बेचते नहीं है, हाँ। तो और जो भी उनका रीजन होता है वो सिर्फ मैरिज होता है, सो आर देयर रियली नो केसेस जहाँ पे पेरेंट्स ने एक्चुअली बच्चे को बेचा हो? बिकॉज बहुत बार पढ़ा है कि जितने फादर्स होते हैं वो लोग अगर ड्रंकर्स हुए तो वो लोग बच्चे बेटियों का केयर नहीं करते हैं, बेटियों को बेच देते, सो दैट वो लोग का ड्रिंकिंग का एक्सपेंस आ जाता है। ये मैम ये बोल रहा ना, आप जब भी न्यूज़ पढ़ोगे ना ब्राइट ट्रैफिकिंग पे तो आप यही पढ़ोगे कि चूंकि लोगों के पास लड़की शादी करने के लिए नहीं है इसलिए वो खरीद रहा है। तो हमेशा क्या है ना, विक्टिम को ब्लेम करना है, ठीक है। लड़की का फादर हो सकता है कि ऐसा हो, मैं उससे मना नहीं करता, लेकिन मैं आज तक करीब 12-13 हज़ार ऐसे केसेस हैं जिसको मैंने इंटरवेंशन जिसने किया है खुद से, उसमें मैंने आज तक ऐसा कोई भी केस नहीं देखा जो जिसमें डायरेक्ट सीधे सीधे बेच दिया गया, ठीक है। हाँ बहुत सारे ऐसे केस देखे जिसमें बेवकूफ़ बनाया गया है, बेवकूफ़ बनाया गया, आपकी बेटी को हम काम दिलवा देंगे कह के ले आए, तो उसने काम दिलवाने के लिए भेजा है, बेचा नहीं है भाई, समझ रहे हैं। तो वो है, उसको ट्विस्ट करता है लोग, मीडिया वाला खास करके या फिर मेन स्ट्रीम सोसाइटी उसको ट्विस्ट करता है। फिर मैंने जैसे बोला कि लड़की सड़क पे थी, है ना, तो वो सड़क पे गई क्यों थी, जवान लड़की क्यों घूम रही थी 8 बजे? नहीं वो 80 साल की थी। हाँ तो बुढ़िया 80 साल की क्या कर रही थी रोड पे? नहीं वो 4 साल की थी, साले उसके माँ बाप कमीने हैं, उसको सड़क पे क्यों छोड़ा हुआ था? हर हाल में ना इधर ही गिरेगा सवाल, तो वो एक प्रॉब्लम है। विक्टिम्स को हमेशा क्वेश्चन होता है ना, तो मैं नहीं मिला जिसमें लड़की ने बेचा हो किसी को, मतलब पेरेंट्स ने बेचा हो। मैंने ये देखा है कि पेरेंट्स ने अपना घर बेच दिया लड़की के लिए, ये मैंने देखा। मैंने ये देखा है कि माँ बाप जो है वहां से आए, ठीक है, वो अपना रजाई और ये वो बेच कर, ये मैंने देखा। तो ऐसा नहीं है, कई बार ये भी होता है कि हम यहाँ से रेस्क्यू करके लड़की को ले गए उधर, ठीक है, उसके घर पे उसके माँ बाप ने सरेंडर कर दिया, नहीं ये हम लड़की नहीं जाएंगे, ऐसा हुआ है। तो वो क्या होता है कि आपको जो बच्ची है ना जिसको आप रेस्क्यू किया हुआ है तो उसके इस पे असर पड़ता है, मेंटल क्या मतलब उसको सच वो झटका लगता है, जो सगा बाप सगी माँ सगा भाई बहन सब इनकार कर देता चांदने से, तो प्रॉब्लम होती है। फिर उनके साथ हम काम करते हैं,
उनका जो हमने कहा कि रिहैबिलिटेशन पे काम करना हमारा मेजर फोकस है, तो हम फिर उस पर रिहैबिलिटेशन पे काम करते हैं उसके लड़की के, इसलिए कि वो जरूरी है. और वो क्यों मना करते हैं लेने से अपने बेटे को, तो उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं. और उसको जब भी इन्वेस्टिगेट करते हैं तब ये नजर आता है कि वो प्रेशर, सोशल प्रेशर होता है. ज्यादातर लड़कियां कौन होती हैं, लैंडलेस कम्युनिटी से होती हैं, ठीक है ना. तो वहां पे जो बाबू साहब है गांव में, जो जो पावरफुल बंदा है, वो आपको कहेगा कि नहीं वो लड़की आप नहीं लेंगे, इसलिए कि वो दूसरी लड़कियों को खराब कर देंगी, ये है वो है. और लड़की भागी थी क्यों, कहानी आप जब पता करेंगे. तो पता है कि एक एक केस जो है ना, जैसे बॉलीवुड वालों के लिए एक एक फिल्म होती है ना जो डिटेलिंग करते हैं उसमें, हमारे लिए केस ऐसे ही डिटेलिंग होती है. हर केस में के लेयर है. तो लड़की वहां से ट्रैफिक क्यों हुई थी, वो उसी बाबू साहब की वजह से हुई थी ना. वो लड़की भागी थी सिर्फ, आपको क्या लगता है लड़की सिर्फ इसीलिए घर से भाग जाती है कि उसको सिर्फ नौकरी ही करना है, या फिर वो इसीलिए नौकरी ऑप्शन दूर चुनती है घर से? नहीं, सवाल ये नहीं उठा था ना, वो बाबू साहब जो उसका सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन कर रहे थे या कोशिश कर रहे थे, जो भी कर रहे हो रहा था मुझे नहीं पता, तो वो वहां से भाग रही थी, ठीक है. या फिर उसको अब्यूज करते थे, कुछ नहीं ऐसे गालियां देते थे सीधे सीधे ना, तो वो उस कंडीशन से भागना चाह रही थी. तो उस पूरे कंडीशन को समझना पड़ेगा और उसके कॉन्टेक्स्ट में देखना होगा. यहां से आप डिसाइड नहीं कर सकते कि क्या किया जा रहा है. एक बंदा ऐसे पैसा लिया उसने एक से, और उसके बाद बेटी को कहा जा, ठीक है, आपने समझ लिया कि वो जो है लड़की को उसने भेज दी, लेकिन ऐसा नहीं है, उसने लड़की को काम के लिए भेजा और वो आपसे ज्यादा प्रोग्रेसिव है. आपके दिमाग में गोबर भी भरा हुआ है, गैस भी है, इसलिए आप कुक करते रहते हो जो बन आता है ना. वो बेटे को भी सेम नजर से देख रहा है, बेटी को भी सेम नजर से देख रहा है, बेवड़ा भी है तो भी. इसलिए कि आपको एक बात होता है कि जो लैंडलेस कम्युनिटीज है वहां पे नोशन ऑफ ऑनर जो है ना वैसा नहीं होता जैसा बाकी लोगों में. वहां औरतें भी साथ में खेत में काम करती, आप उनको गिनती नहीं करते, ये आपकी प्रॉब्लम है. जैसे आप ये कहते हम तो बहुत मॉडर्न हो गए, कैसे मैं और मेरा पति दोनों हम लोग एक ऑफिस में काम करते हैं, भैया गांव में भी वो अपने पति या बच्चा साहब के साथ खेत में काम करे, वो उसकी ऑफिस है. तो अपने प्रोस्पेक्टिव को नहीं कह सकते उसमें, उसकी प्रॉब्लम को समझने के लिए उसकी नजर से देखना होगा. तो ब्लेम नहीं किया जा सकता. जी सर, मेरा एक पॉइंट था जो आइडिया, मुझे ऐसा एक याद है, मैं छोटा था, बहुत छोटा था, एक इंसिडेंट मुझे याद है. ये जो आपने आइडियाज़ हमें दिए आज जो आप शेयर कर रहे हैं हमारे साथ, तो मुझे लगता है कि ये हर किसी के साथ शेयर होना चाहिए. लोगों को ये रियलिटी पता होनी चाहिए कि लड़कियाँ बेचनी होती है और उनके साथ बाद में क्या होता है. माई आई थिंक आई वॉज इन सिक्स स्टैंडर्ड, और मेरे गाँव में एक ऐसा इंसिडेंस हुआ था कि मेरे कोई भी गाँव की गरीब फैमिली थी और मेरे पेरेंट्स नॉट एबल टू मैरी देयर डॉटर्स. सो फिर मुझे ऐसा सुनने आया कि फिर वो अपनी लड़की की शादी किसी और राज्य के कर रहे हैं, और हालांकि डाउरी जो लड़की को देनी होती है, लड़की वाले उनको पैसा दे रहे हैं. सो पेरेंट्स वर हैप्पी, उनको पता नहीं, शायद अभी मुझे ऐसा लगा मैसेज लगा कि कुछ पता नहीं उनको, तो उन्होंने उनसे शादी करवा दी और उसके बाद वो लड़की कभी भी वापस नहीं आई मायके. सेम थिंग हैपेंड ट्वाइस, कि दोनों लड़कियाँ और किसी और फैमिली से किसी और लड़की ऐसे ही मैरिज करवा दी गई. हालांकि गाँव में ऐसी कुछ चर्चा हुई थी डाउटफुल की भाई ऐसे कैसे हो रहा है, मतलब कोई पहचान के नहीं, मतलब कास्ट से तो मुझे लगता है कि अपने कास्ट में वो करने दिए किसी और को शादी करवा दी है. तो मैं अभी सोच रहा था कि जब भी डिस्कसिंग मुझे अभी याद आया कि बचपन में जो इंसिडेंस हुआ था, तो शायद यही वो इंसिडेंट 100% ये फिर किसी ने उसके बारे में सोचा भी नहीं, किसी ने पूछा भी नहीं कि लड़की कहाँ शादी करवा दी, वापस क्यों नहीं आई, ना किसी त्यौहार के लिए ना दिवाली के लिए. तो हाँ यही है, बिकॉज़ द रियलिटी वाज हिडन, पीपल वर नॉट अनवेयर अबाउट दैट. मैं एक केस शेयर करता हूँ इस पे कि एक लड़की हमारे साथ काम करती है, एक लेडी बूढ़ी औरत है ऑलमोस्ट. तो उसने जब एक लड़की रेस्क्यू हुई और वो छोटी बच्ची थी, वो जब हमारे इसमें सोशल काउंसलिंग करते हैं मेनस्ट्रीमिंग करने के लिए, वो वाली काउंसलिंग नहीं, बिठा के ऐसे भाषण नहीं देते ऐसे लोगों के बीच, तो उसके साथ वो काम कर रही थी. तो वहाँ पे
इस औरत को रियलाइज हुआ कि मैं उसी लड़की के गांव की, तो उसने बोला कि मुझे लगता है कि हमारा गांव सेम है, ठीक है। हमने कहा ठीक है जी, पता कर लेते हैं। हमने वहां पे पता किया और वो उसी गांव की थी, कोई 25-30 साल बाद उसको अपना घर मिला। तो ये बहुत कॉमन है, ये ऐसा होता है। हमारे पास जो बहुत सारे जो सोशल लीडर हैं हमारे ट्रैफिकिंग वाले, उसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको पता है। अभी जो ये NPR NRC दिस दैट आ रहे हैं ना, अभी हमें यही थ्रेट है कि लड़कियां जो 12-13 साल में शादी होकर कहाँ से आ गई हैं उनको पता ही नहीं। तो अभी तो उनकी आइडेंटिटी पे सवाल है, उनसे बाप का उनको नाम याद नहीं है, आप कहाँ पूछोगे कि वो पैदा कहाँ हुई थी। ये ये यही चीज है और ये बहुत कॉमन था, बहुत कॉमन है, और इसका कोई सेक्स रेशियो से लेना देना नहीं है। ये जबकि बात कर रहे हैं, ठीक है, तो वो कोई पहला केस नहीं होगा। आप गांव में पता कीजिए और पहले से। मैं मिला हूं एक औरत से जो 47 में मेरे शहर, मेरा जो नेटिव डिस्ट्रिक्ट है, वहां से वो कुरुक्षेत्र आई थी 47 में, ठीक है। तो उसको बाकी कुछ याद नहीं था। बहुत सारी ऐसी लड़के हैं जिनको 12 साल 10 साल की उम्र में उठा के लाया गया है और वो आज की डेट में 30-35 साल की हो गई है। तो कहाँ की है वो उनको नहीं पता है। जैसे आपने कहा ना कि आपको पता नहीं वो कहाँ गई, तो ऐसे ही वो लड़की जहां है उसको, लड़की को नहीं पता है वो कहाँ की है। तो एक सवाल जो आना चाहिए था नहीं आ पाया, तो मैं खुद से कर लूं। थैंक यू। सो सवाल ये था कि हम जो भी बात कर रहे हैं पॉवर्टी स्ट्रिकन और वीकर सेक्शन की, लेकिन मैंने दो केस स्टडी शेयर की मिडिल क्लास की ना। सो मिडिल क्लास की क्यों ट्रैफिकिंग हो रही है, सवाल है ना। सो वो इसलिए हो रही है कि एक ट्रैफिकिंग को ये करने वाला, मतलब ऑपरेट करने वाला एक ऑर्गेनाइज्ड गैंग, तो वो ऑर्गेनाइज गैंग जो है वो ट्रैफिक कर रहा है और उसका बायर भी है। तो लड़कियां किस चीज पे खरीदी जाती हैं, क्वालिफिकेशन पे, तो भाई ये एमए क्यों, ये इसका इतना, ऐसा तो नहीं, एज पे, कलर पे, मतलब जितने घटिया तरीके से आप उसको सोच सकते हैं उस पे खरीदी जाती है। तो वो गरीब लड़कियां होंगी, ठीक है। चीजों को अभी बढ़ने दीजिए, अभी जब और बढ़ेगा तो फिर सीधे सीधे मिडिल क्लास पे अटैक होगा। अगर ये प्रॉब्लम और स्टिग्मा दोनों लगातार बढ़ता रहा, जैसे बढ़ रहा है, तो सीधा सीधा मिडिल क्लास पे अटैक होगा। और मैं हवे में बात नहीं कर रहा हूं, उदाहरण देता हूं। पंजाब में लोहड़ी मनाई जाती है, सबको पता है ना, लोहड़ी पे किसी ने गाना सुना है ए? कभी कभी दूसरा भी सुन लिया, सिर्फ मराठी सुन लो, ये अच्छी बात नहीं। लोहड़ी में दुल्ला भट्टी, उसका नाम है अब्दुल्ला भट्टी, वो एक एंटी ट्रैफिकिंग बंदा था, ठीक है, डाकू था। तो वो लड़कियां जो बुर्दा फरोश कहते हैं स्लेव ट्रेडर, तो स्लेव ट्रेडर जो लड़कियां अबडक्ट करते थे ना, तो वो बंदा उसको छुड़वाता, और उसी के उपलक्ष में ये बहुत सारे फोक लोग हैं, बहुत सारे, आप सुन सकते हो गूगल करके भी, ठीक है। तो वो अब्दुल्ला भट्टी था एक, उसमें आप करोगे ना अब्दुल्ला भट्टी करके तो आ जाएगा लोहड़ी, अब्दुल्ला भट्टी या दुल्ला भट्टी और लोहड़ी, तो उसमें कहा गया थे। वो एक डाकू था जो लड़कियां बचाता था। तो वो लड़कियां कौन थी, उसका जवाब आपको ये देगा कौन, फोक गीत, तो सब मिडिल और अपर क्लास की लड़की। उसमें देखिए, उसमें बदलता जाति की प्रोफाइल आ जाएगी, उसमें बताया जाएगा फलानी जाति की लड़की को फलानी जगह से उठाया गया,
तो दुल्ला भट्टी ने वहां जाके अटैक किया, फिर वहां से छीन के लाया, फिर उस लड़की को उसी लड़की उसी की जाति में शादी करवाया, ये सारी चीजें हैं, बहुत सारी कहानी। तो वो देखिए, तो ट्रैफिकिंग में मेजर चीज क्या होता है, ट्रेड, ठीक है, और ट्रेड को लोग जस्टिफाई करते हैं अलग अलग तरीके से। एक लड़का था जो अभी मेरे को फोन आया जब मैं इधर आ रहा था कि वो घर पहुंच गया। 2.5 साल तक उस लड़के ने जेल में गुजारा, उसके उसका पाप पूछेंगे क्या था, उसने क्या पाप किया था, उसने 300 लड़कियों को रेस्क्यू करवाया था, इसलिए वो 2.5 साल तक जेल में रहा। मुझे एक डिस्ट्रिक्ट जज पता है क्या कहता है कि इसमें ज्यादा क्यों अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, ये कौन बोल रहा है पता है, जज, डिस्ट्रिक्ट जज। और बाकी की बात क्या करना, वो लड़का 2.5 साल तक जेल में सड़ता रहा, उसका दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत नहीं हो पाया 2.5 साल तक। And the moment he comes to the office, the first thing he says is, there are more people stuck, we have to rescue them. हाँ, वो तो उसका स्प्रिट है, वो कि 2.5 साल जेल में रहने के बाद भी आ रहा है तो कह रहा है चलो अब नई और लड़कियों को रेस्क्यू करते हैं, वो तो उसका स्प्रिट है। लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या किया, उसको जेल भेज दिया और 2.5 साल तक सड़ता रहा, हाई कोर्ट से, दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत नहीं हुआ। केस क्या है पता है, उसमें एक लड़की ने कहा है कि सूरज ने मेरे को बेचा था, इस लड़के का नाम सुरेश है, पुलिस ये कह रही है कि सूरज और सुरेश एक है, और इस बात के लिए 2.5 साल तक वो जेल में रहा है, हाई कोर्ट का जज भी कुछ नहीं सुन रहा था। क्यों नहीं सुन रहे थे जज साहब पता है ना, मोदी जी कहते हैं कि वो मेडिकल वाले जो है क्या करते हैं, अभी अभी बयान है देखना उसमें गूगल करके, कि मोदी जी बोल रहे थे कि वो मेडिकल कंपनी वाले ना डॉक्टर्स को ये देते हैं वो देते हैं, और साथ में ये बोल रहा है कि वो लड़कियां देते हैं, ये मोदी जी का बयान है, ठीक है वैसे ना देना चाहिए ऐसा बयान, लेकिन फिर भी तो अब सोच लो कि किस लेवल पे कैसे कैसे लोग सोचते हैं। मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, ना मैं मोदी जी को करूंगा ज्यादा ब्लेम, ना ही डॉक्टर और रिप्रेजेंटेटिव को करूंगा। तो ट्रैफिकिंग आसमान में नहीं होती, और सिर्फ गरीब लोगों पे भी नहीं होती, हर चीज का एक ये है। फिर आपको ये क्वेश्चन पूछना चाहिए था कि वो जो दो लड़कियां मिडिल क्लास मास्टर्स की हुई, एक लड़की जो यूएस में काम कर चुकी है, उसको 20,000 में बेच दिया यार, आपको दिमाग में ये सवाल क्यों नहीं आता कि वो कैसे बिक सकती है। गुड़गांव में नौकरी करने आई बेंगलोर से लड़की, इंग्लिश ऑनर्स की हुई थी, ठीक है, उसको ले जा करके सोनीपत में बेच दिया, तो कैसे। तो ट्रैफिकर्स जो हैं वो साइकोलॉजिकल गेम खेलते हैं। हम एंटी ट्रैफिकिंग वाले जो हैं हवलदार की लाठी पटकते हैं, हमको जो है साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स मैकेनिज्म बनाना होगा, उस चीज को समझना होगा उस, और एक नए टूल के साथ आना होगा इसमें। और वो काम जो है ना वो पुरानी पीढ़ी के लोग नहीं कर सकते, ठीक है। देखो मैंने ये ढूंढ के निकाल दिया, मैं एडिसन हो गया, अब मेरे को मुक्ति दो ना, जैसे अब एडिसन ने क्या बनाया था वैसे, बल्ब, सो मैं भूल जाता हूं, बल्ब बनाया एडिसन ने, फिर कंपनी बना के अगर वो सीईओ बनता ना उस कंपनी का, तो बल्ब फ्लॉप हो जाता। तो उसके बाद क्या होता है, दूसरी पीढ़ी आती है, दूसरे लोग आते हैं। तो देखो मैंने ये ढूंढ लिया है कि वो साइकोलॉजिकल ये गेम खेलते हैं, अभी साइकोलॉजिकल रिस्पॉन्स क्रिएट करने की जरूरत है, वो काम मैं नहीं कर सकता, वो क्रिएट करने का काम दूसरा करेगा। तो मतलब जैसे ना मशाल ऐसे ऐसे पकड़ाते, ऐसे ऐसे मारेंगे मुंह पे लग जाएगा, ऐसे ऐसे पकड़ाते जाओ मशाल ना, तो ये करने की जरूरत है। और आप सबको सोचने की जरूरत है कि इसको कैसे बेहतर तरीके से ये किया जाए। आप लोग इधर से जब अपने अपने सेक्टर में जाते हो, जहां भी जाते हो, तो वहां होने की आपको जरूरत है, अपने सेक्टर में रहते हुए इन चीजों को कंसिडरेशन में रखने की जरूरत है, तो ज्यादा अच्छा होगा। One more response.
Sir, you come from Bihar. Yeah. Now, the geography location of Bihar is such that Bihar is on the crossroads of trafficking routes. True. On the one hand, we have Nepal border, which is very, very close for trafficking from where girls are brought in. Another is Bangladesh. True. It's very close. Okay. Now, right, it is actually the trade route, not only for the human trafficking, but also for a lot of drugs. Mm. Okay, because of the international border there. Mm. And a lot of girls from different sections are brought in through a systematic network of even Indian administrative services and Indian police services networks. True. Okay. And then they are distributed sometimes in Sonakachi in Kolkata, or even Marina Beach in Chennai, or in Kamatipura, mm. Bombay, or Gold Road in New Delhi, you know that. But whether people are also working on these routes, that the things could be stopped at those routes. Yeah, so they are private organizations, they are a special task force working on this route. So there are groups, but most of the time trafficking is a process. So every time when someone is being trafficked, victim know nothing about the problem and they are happy to be trafficked. So they will never reveal that they are in a problem. They know nothing about the whole process. So like if someone is coming from Assam, West Bengal, Bihar, or even Bangladesh or Nepal, they would never reveal that they are coming from that place and they are going to some place. So, and they will never say like this man is part of problem, I mean he is forcing me to traffic or something, because they are coming with a dream. So dream is with them at the time of trafficking. So I mean, I believe that trafficking cannot be prevented. That is not possible, because they are coming with a dream, like they are coming for job. So they will never say like I am coming from Bangladesh for job in this country or anywhere. So the time their exploitation will be, you know, like that will cross the limit. Then they will realize like, okay, so now I have to leave this, I am in trouble. So even if their trafficker is raping, they used to think like, okay, that's not big deal. If I'm getting something from him, I have to give him something. So this type of deal and this type of psychology is always there. So you cannot prevent that at that time. We have witnessed, we stopped a girl, she was coming from Jharkhand. We stopped that girl and the man, the man was from Punjab, and she was refused. Like she said, look, no, I'm going there with my willingness and this and that. So she had everything, I mean argument to save that man. And after 2 months, she suddenly called us and said like bachano, the same. So we used to give them our helpline, our contact number, so they can call us on when they need some help. So we have a helpline number, bata do yaar, 011-300-1021. So ye char language mein hai, so Assamese mein, Bangla mein, हिंदी में और इंग्लिश में. जो चूँकि हमारा ऑपरेशनल एरिया जो जहाँ हम काम करते हैं वो यही चार एरिया है, तो इस वजह से हम इसको ये करते हैं. और आप लोग अगर वॉलेंटियर करोगे मराठी में तो वो भी हम डलवा देंगे, लेकिन वॉलेंटियर ये करना होगा कि कॉल आपको उठाना होगा.
तो ऐसा हम लोग ये करते हैं। बाकी पहली बार मैं ये इसको महाराष्ट्र में मैंने कदम रखा था, तो वो एक लड़की लेके ही आया था मैं यहाँ रेस्क्यू करके। तो पूरा देश को जो भी घूमने का मौका मिला मुझे, वो लड़कियां पहुंचाने के दौरान ही मिला। या तो ये है बस, थैंक यू। और क्वेश्चन है तो पूछ लो। थैंक यू एवरीवन फॉर अटेंडिंग द सेशन। Thank you.